मारीना संदेश लाइव। स्वागत है आपका मारीना संदेश लाइव में। मैं हूं फहद काज़मी और आप देख रहे हैं देश का तेजी से बढ़ता यूट्यूब चैनल। खबर उत्तर प्रदेश के जनपद प्रतापगढ़ से तहसील संवाददाता शिव कुमार शास्त्री की रिपोर्ट है। बताते चले आपको कि लगातार रिमझिम बारिश से ढह रहे कच्चे मकान। इसी क्रम में कच्चा मकान गिरने से गाय की मौत। पट्टी तहसील के मरियमपुर गांव में दीवार गिरने की वजह से गाय की दर्दनाक मौत हो गई। सुबह लगभग 7 बजे पट्टी तहसील के मरियमपुर गांव के निवासी रमाशंकर चौरसिया की दीवार गिरने से मिट्टी में दब गई गाय, जिसकी दर्दनाक मौत हो गई। गाय के साथ गाय का बच्चा भी था। लेकिन कहते हैं कि यहाँ एक मिसाल सामने आती है, जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। इसी मिसाल को देखते हुए गाय तो मर गई लेकिन बच्चा बालो बाल बच गया और ग्रामीणों ने भरपूर प्रयास किया, लेकिन मलबा हटाते हटाते गाय की सांसें थम चुकी थीं। आगे हम आपको वीडियो में दिखाएंगे दीवार के नीचे दबी हुई गाय। खबरें पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह हमारी खबरों का ताज़ा अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल मारीना संदेश लाइव को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबाएं।